तो आज की हमारी शुरुआत होता है एक नए वीडियो में। और मैं और भविष्य हम निकल जाते दोनों कोई एक लंबा सफ़र में। और सफ़र से पहले हम डलवाते पेट्रोल डलवाते गाड़ी पर का बहुत दूर जाना है, बहुत दूर नहीं जाना है, सिपत जाना है हमला। और हम गाड़ी में पेट्रोल डलवा लेते जी। फिर हम लोग हमन निकल जाते मस्तूरी के पास पहुँचे के बाद हम चले थे जय रामनगर तरफ। और बता कमेंट करके फाटक कहाँ के। अरे पता है ना कौन कौन फाटक कितना भीड़ रहे थे, आप मन देख भी सकत था संगवारी हो। और फिर लास्ट में फाटक खुलते और भयंकर भीड़, ये भाई के गाड़ी रुक गिरी से थे। फिर हम जय रामनगर होते होते निकल जाथन सीधा चौक क्रॉस करके मोहरा के लिए। और से पहले हमन ला दिख जाते सिपत के प्लांट के बगल में पूरा डैम बने हवाए, देख सकत आप मन। एकदम रास्ता उबड़ खाबड़ होते हुए फिर हम पहुँचे थे मोहरा गांव पहुँचे के बाद भाई ये काका बनाते रहे थे अपन लाइनरे का। फिर लाइनर वाले निकालना है मन ला और चेक करना है साउंड चेक। तो बने रहो वीडियो पे आप साउंड चेक। कमेंट कर बता संगवारी हो किस लगे अपन साउंड चेक। और फिर हम निकल जाते अपन घर के लिए। वीडियो किस लगे बता कमेंट करके।